Students, my name is Naveen and welcome to our YouTube channel. The topic of the today's tutorial is calculate the factorial of a number using a user defined function, right? So we are going to make a function to find the factorial of a number, right? So first of all, we will take a number from a user, and as per the number given by the user, we will calculate the factorial of the number with the help of a function. Right, in the previous video we have learned that how to make a user defined function, right? So in this tutorial we will calculate the factorial of the number with the help of a function, right? So usse pehle main aapko bata dun ki factorial kya hota hai. Let us say mujhe factorial 5 ka calculate karna hai. To 5 ka factorial jo hoga, 5 ka factorial kya hoga? 5 into 4 into 3 into 2 into 1 is equals to 5 into 4 into 3 into 2 into 1, it is 120. So agar aapko factorial nikalna hai kisi number ka to ye uske piche logic hai, right? So let us find the factorial, right? To main apna ek function create karta hu. Let us say the name of the function is def ke sath function banayenge fact. Function ka naam maine rakh liya, usse ek argument pass karunga, user se number leke pass karunga. Let us say maine se x de diya. Right, so here I'm going to write the code for the function, right? Aur main kehta hu ki main ek apna local variable leta hu yahan pe temp, jiski initial value maine le li 1, right? This temp is a local variable of the function fact. So what does that mean? Local variable ka matlab kya hai? Main yahan pe likh leta hu ki ye kya hai, it is the local variable of function. So iska matlab kya hai, local variable of function? That means temp can be accessed only within the fact function. Temp ko main agar is function se bahar access karna chahunga, I cannot access it, right? So the scope of a local variable is limited. Limited means jahan pe wo define kiya hua hai, jis body mein define kiya hua, wahin pe use kiya ja sakta hai, uske bahar use nahi kiya ja sakta. Temp ko main agar main mein use karna chahunga, I cannot use it, right? So temp can be accessed by the fact function, fact function only. Iske bahar main uska use नहीं कर सकता, राइट? अब उसके बाद मैं क्या करता हूँगा, मैं यहाँ पे चेक करूंगा कि मेरे पास जो यूजर ने नंबर दिया वो क्या है, ठीक है? अगर यूजर नंबर देता है 1, तो मैं यहाँ चेक कर लेता हूँ इफ एक्स डबल इक्वल्स टू 1, तो 1 का जो फैक्टोरियल है वो क्या होता है, 1 का फैक्टोरियल इज 1, तो मैं सिंपली रिटर्न कर देता हूँ 1 ही, तो मुझे आगे कैलकुलेशन करने की जरूरत ही नहीं है. अगर यूजर ने जो नंबर दिया वो एक्स के अंदर आया, ठीक है, एक्स के अंदर यूजर का नंबर आया, अगर वो नंबर 1 है तो मैं कह देता हूँ मैं रिटर्न कर दूँ यहीं पे, ठीक है? अभी मैं यहाँ पे यूजर से नंबर, पहले मैं मेन में क्या करता हूँ, मेन में मैं कहता हूँ यूजर से एक नंबर लेता हूँ, वैल इज इक्वल्स टू, इंटीजर वैल्यू लेनी है मुझे इनपुट फंक्शन की हेल्प से. मैं यहाँ यूजर को बोलता हूँ एंटर नंबर, एंटर पॉजिटिव, राइट? और जो भी नंबर आएगा वो वैल वेरिएबल में चला जाएगा, ठीक है? और यहाँ पे मैं क्या करता हूँ, रिजल्ट इज इक्वल्स टू फैक्ट फंक्शन को कॉल करता हूँ, उसे मैं वैल पास कर देता हूँ, और यहाँ पे मैं लिखता हूँ प्रिंट रिजल्ट, राइट? तो अभी आप देखिए यहाँ पे कि मेरे फंक्शन की कॉलिंग कहाँ पे हुई है, फंक्शन की कॉलिंग जो है मेरे पास यहाँ पे हुई है, फंक्शन की कॉलिंग यहाँ पे इस लाइन पे, इस लाइन पे फंक्शन कॉल हुआ. इस लाइन पे जब फंक्शन कॉल हुआ तो मैंने फंक्शन पे को क्या पास किया, जो भी यूजर ने नंबर दिया, तो यूजर ने अगर लेट से यूजर ने नंबर दे दिया 1, तो 1 का फैक्टोरियल क्या है, 1, 1 into 1 is 1, तो अगर यूजर ने 1 दिया, सो दिस 1 जो ये वैल की वैल्यू है, सो दिस 1 वुड बी असाइन टू एक्स, एक्स को असाइन हुआ. अब यहां पे जाके मैं चेक कर रहा हूं इफ एक्स डबल इक्वल्स टू 1 रिटर्न 1, तो ये जो रिटर्न है ये रिटर्न किसको होगा, ये रिटर्न होगा यहाँ पे रिजल्ट को, राइट? और मैं यहाँ पे जाके उसे प्रिंट करवा रहा हूँ, राइट? तो अगर मैं देखता हूँ कि मैं सिर्फ अगर 1 ही देता हूँ उस केस में रिजल्ट क्या आता है, राइट? कंट्रोल एस करके मैं इसे प्रिंट करता हूँ. सो अगर मैं 1 देता हूँ तो हियर यू कैन सी द रिजल्ट इज 1, ठीक है? तो फैक्टोरियल ऑफ 1 इज 1, मैं यहाँ रिजल्ट में भी लिख लेता हूँ, यहाँ पे थोड़ा क्लियर कर लेते हैं इसे, फैक्टोरियल ऑफ कॉमा
मेरे पास वैल वेरिएबल में है कॉमा इज कॉमा जेड राइट, तो उससे ये आएगा स्क्रीन पर भी मेरे पास आउटपुट थोड़ी अच्छे तरीके से आएगी, एंटर नंबर और मैंने लिखा फैक्टोरियल ऑफ वन इज वन राइट। अब इन केस यूजर वन की बजाय नंबर को छोड़ देता है तो उस केस में मुझे क्या करना है, उस केस में मैं यहाँ पे यूज करूंगा एल्स राइट। तो अब एल्स के अंदर यहाँ पे मैं अपना कोड लिखूंगा राइट। सो यहाँ पे मैं फोर की बजाय वाइल लूप का यूज कर रहा हूँ क्योंकि मेरे पास कुछ एक यूजर ने मेरे पास एक रिक्वेस्ट भेजी थी कि आपने अभी तक जितने भी प्रोग्राम है फोर लूप का ही यूज किया है। सो इन दिस प्रोग्राम आई एम गोइंग टू यूज दी वाइल लूप। आप फोर लूप का यूज भी कर सकते हैं, आप वाइल का लूप भी कर सकते हैं राइट। रेंज के साथ फोर भी यूज कर सकते हैं और वाइल भी कर सकते हैं। मैंने लिखा वाइल एक्स ग्रेटर देन इक्वल्स टू वन राइट, उसके बाद कॉलन। वाइल की बॉडी स्टार्ट होगी यहाँ पे और यहाँ पे मैं क्या करता हूँ टेम्प, मैंने वेरिएबल में मेरे पास वन पड़ा हुआ है तो टेम्प इज इक्वल्स टू टेम्प इंटू एक्स और टेम्प को मैं यहाँ पे एक्स को मैं माइनस कर देता हूँ, एक्स इज इक्वल टू एक्स माइनस वन राइट। तो देखिए क्या हुआ, अगर तो यहाँ पे यूजर ने नंबर वन दिया तब तो इफ के अंदर जाएगा और रिटर्न वन कर देगा। अगर यूजर ने नंबर दिया बड़ा नंबर दिया, लेट से यूजर ने दे दिया फाइव, सो मैं यहाँ पे अज्यूम करता हूँ कि वैल में जो यूजर से मैंने नंबर लिया वैल में यूजर ने वैल्यू दी फाइव राइट। अब यूजर ने फाइव दे दिया, अब फाइव है तो फाइव जो है फाइव साइन हो जाएगा एक्स को राइट, एक्स को साइन हुआ फाइव और ये इफ एक्स डबल इक्वल्स वन कंडीशन फॉल्स एल्स में आ जाएगा। एल्स में आके मैंने बोला व्हाइल एक्स ग्रेटर देन वन, तो एक्स की वैल्यू कितनी है फाइव, फाइव इज ग्रेटर देन वन, फाइव इज ग्रेटर देन इक्वल्स टू वन, मैंने ये कंडीशन रखी ठीक है। कंडीशन ट्रू अंदर आएगा टेम्प इज इक्वल्स टू टेम्प इंटू वन, टेम्प के अंदर क्या पड़ा हुआ है वन, तो वन इंटू फाइव हो गया, ये वन इंटू फाइव, तो टेम्प के अंदर मेरे पास क्या आ गया टेम्प में मेरे पास आ गया फाइव और उसके बाद मैंने एक्स को क्या कर दिया माइनस वन। अब एक्स की वैल्यू क्या होगी फोर, तो एक्स में पहले फाइव पड़ा हुआ था, यहाँ पे एक्स में इनिशियली क्या पड़ा हुआ था फाइव, अब एक्स को जब मैंने माइनस किया तो एक्स में क्या रह गया फोर राइट। अब फोर इज ग्रेटर देन वन, यहाँ पे फोर आ गया, फोर इज ग्रेटर देन वन कंडीशन इज ट्रू, तो अब ये क्या करेगा फाइव इंटू फोर ठीक है, अब ये इंटू फोर होगा राइट। उसके बाद x माइनस होके क्या रह जाएगा थ्री, थ्री इज ग्रेटर देन इक्वल टू वन ठीक है, अंदर आके इंटू थ्री राइट। फिर x इज सब्ट्रैक्टेड बाय वन, x में रह गया टू राइट, सो दिस इज मल्टीप्लाई बाय टू नाउ। उसके बाद x माइनस हुआ, x माइनस होके x में क्या रह गया वन राइट, सो कंडीशन वन इज ग्रेटर देन इक्वल टू वन है तो मल्टीप्लाई बाय वन राइट। एक्स माइनस हुआ, एक्स रह गया जीरो, एक्स जब जीरो हो गया तो क्या हुआ ये बाहर आ जाएगा लूप से और इसमें वैल्यू क्या आ गई मेरे पास फाइव इंटू फोर इंटू थ्री इंटू टू इंटू वन इज इक्वल टू वन ट्वेंटी राइट। अब ये रिटर्न कितना करेगा, ये रिटर्न करेगा वन ट्वेंटी वैल्यू राइट, क्योंकि टेम्प के अंदर मेरे पास क्या आ रहा है टेम्प के अंदर वन ट्वेंटी आ रहा है, तो यहाँ पे मुझे रिटर्न क्या करवाना है टेम्प, तो मैं यहाँ पे अगर इधर इसके बाद दिख लेता हूँ यहाँ पे लूप के बाहर आके मैं लिख लेता हूँ रिटर्न टेम्प, तो टेम्प के अंदर मेरे पास क्या आ रहा है 120 राइट, और जो 120 है वो मेरे पास कहाँ पे आ जाएगा 120 मेरे पास जो टेम्प के अंदर है 120, तो 120 मेरा रिजल्ट में चला जाएगा और उसके बाद मैं इसे प्रिंट कर रहा हूँ। सो लेट अस एग्जीक्यूट इट फर्स्ट, मैं 5 वैल्यू देता हूँ, हेयर यू कैन सी फैक्टोरियल ऑफ 5 इज 120। इसी तरह से अगर मैं किसी और वैल्यू के लिए करता हूँ, लेट अस से मैं 4 के लिए ट्राई करता हूँ, 4 के लिए फैक्टोरियल ऑफ 4 इज 24 राइट। तो विद दिस प्रोग्राम विद द हेल्प ऑफ ए फंक्शन आई कैन कैलकुलेट द फैक्टोरियल ऑफ ए नंबर। अब ये वाला काम बिना फंक्शन के भी हो सकता था, तो कुछ एक स्टूडेंट ने मुझसे ये पूछा था कि सर फंक्शन क्यों यूज कर रहे हैं, कि ये काम जो है फंक्शन के बिना भी हो सकते हैं,
लास्ट ट्यूटोरियल था मेरा वो था एडिशन के ऊपर, हमने दो नंबर को ऐड किया था। तो दो नंबर को ऐड करने के लिए तो बेसिकली मैंने वो फंक्शन की इंट्रोडक्शन दी थी। तो फंक्शन का यूज क्या है, फंक्शन का यूज ये है कि आप अपने मेन कोड को लेंथी नहीं करना चाहते। आप क्या करो, आप अपने जो भी पर्टिकुलर टास्क हैं उन टास्क के लिए आप फंक्शन बना लो। तो जैसे हम मॉड्यूल बनाते हैं, तो जब भी आपको वो टास्क परफॉर्म करवाना है उस फंक्शन को कॉल करो, उस फंक्शन के अंदर जाएगा कोड एग्जीक्यूट होगा और वापस मेन में आ जाएगा। तो एक तो मेन की जो लेंथ है वो बड़ी नहीं होगी, कोड कॉम्प्लेक्स नहीं होगा, कॉम्प्लेक्सिटी को रिड्यूस करने के लिए वी यूज दी फंक्शन। दूसरा ये बेनिफिट है कि फंक्शन आर रीयूजेबल। मैं प्रोग्राम में मुझे कई भी बार कहीं पे भी मुझे अगर उस फंक्शन का यूज करना है, 2 बार 3 बार 4 बार 50 बार, आई जस्ट नीड टू कॉल ए फंक्शन। मुझे एक लाइन में फंक्शन कॉल ही तो करना है बस मेन में, और वो अदरवाइज फंक्शन नहीं होते, मुझे वो पूरा कोड बार बार लिखना पड़ता। सो दो बेनिफिट मैंने फंक्शन के बताए, एक तो रीयूजेबिलिटी, दूसरा इट डिक्रीज द कॉम्प्लेक्सिटी इन द मेन, राइट। सो डेट इज ऑल इन दिस ट्यूटोरियल, एंड इफ यू हैव एनी डाउट्स, अगर आपके पास कुछ भी क्वेरी है, यू कैन कमेंट, राइट। So thank you, student. Thank you for watching.